दोस्तों, काफ़ी टाइम से न्यूज़ चैनल की डिबेट में लाउड स्पीकर को लेकर काफ़ी तगड़ा बवाल चल रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं लाउड स्पीकर बंद होना चाहिए, कुछ कह रहे हैं चलना चाहिए। हर फरीक के अपने अपने दावे हैं और अपनी अपनी दलीलें हैं। जो लोग ये कह रहे हैं कि लाउड स्पीकर बंद होना चाहिए, उनके सामने कई सारे रीज़न हैं, जैसे कि सबसे बड़ा मसला है ध्वनि प्रदूषण का। इसी तरीके से वो ये कह रहे हैं कि स्टूडेंट्स जब पढ़ते हैं तो लाउड स्पीकर की आवाज़ की वजह से उन्हें दिक्कत और प्रॉब्लम होती है, वगैरह वगैरह। इसी तरीके से जो कह रहे हैं कि लाउड स्पीकर का यूज़ होना चाहिए, उनके सामने ये तर्क है कि ये लाउड स्पीकर काफ़ी टाइम से चल रहा है, लिहाजा इसको बंद नहीं होना चाहिए। दोस्तों, ऐसे में आप क्या करना चाहेंगे? बंद करना चाहेंगे या यूज़ करना चाहेंगे? अगर आप उसे यूज़ करना चाहते हैं तो इस वीडियो में एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जिसको यूज़ करके आप नॉइज़ पॉल्यूशन या ध्वनि प्रदूषण से बच सकते हैं। इस ट्रिक को जानने और सीखने के लिए वीडियो को आगे देखिए। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिए। दोस्तों, नॉइज़ पॉल्यूशन से बचने के लिए आपको करना ये है कि गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और वहाँ से आपको एक ऐप डाउनलोड आपको गूगल प्ले मैंने इससे पहले क्या बोला था यार? आपको एक ऐप डाउनलोड कर लेना है। ऐप डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल प्ले स्टोर में आना है और यहाँ आपको डिसेबल मीटर लिखकर इसे सर्च कर लेना है। और सर्च करने के बाद आपको ये वाला डिसेबल मीटर अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। तो चलिए हम ये